हे व्हाट्सअप गाइस, माय नेम इज़ अनिमेश और आप लोगों की स्वागत है मेरी चैनल क्रिएटिव एनी पे। तो आज हम ट्राई करने वाले हैं एमबी कलेक्शन की तरफ से आने वाले 3773 ट्रांजिस्टर वाली बोर्ड को। इस बोर्ड की पीसीबी एंड बिल क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखो, सबसे पहले तो आप लोगों को वायरिंग करंट लेनी चाहिए। तो मैंने पहले से ही वायरिंग कर लिए हैं। तो मैंने एक सेट लगाया है 10 इंच का ऊपर और दूसरी साइड दो 8 इंच की 8 ओम की दो स्पीकर। तो सबसे पहले हम कर देते हैं ट्रांसफार्मर को ऑन। तो हम यहाँ से स्विच को कर देते हैं ऑन। तो हमारी बोर्ड ऑन हो चुकी है, देख सकते हो। ब्लूटूथ पैनल पे कनेक्शन आ चुकी है हमारी। तो हमारे ब्लूटूथ से कनेक्ट हो चुकी है। अब हम चलाने वाले हैं NCS की बिना कॉपीराइट सॉन्ग। तो देखते हैं कौन सी चलाते हैं। तो तुम लोग यहाँ पे स्पाइडर के पंच तो देख ही सकते हो, कितना पंच कर रहा है स्पाइडर। पंच तो देख ही रहे थे। चलो इसके क्लोज लुक देखा स्पाइडर देखो कितनी जंप कर रही है। तो हम धीरे धीरे अब बैस को चेंज करेंगे। बैस को थोड़ा सा बढ़ा के दिखाते हैं। मैं थोड़ा सा कम कर रहा हूँ। तो अब हम एक दूसरा गाना चलाते हैं बिना किसी कॉपीराइट के। इसको चलाते हैं बट कॉपीराइट भी आ सकती है, मुझे पता नहीं। तो इसको 2-3 सेकंड के लिए चलाएंगे, ज़्यादा नहीं चलाएंगे। तो ऐड है तो मैं ऐड को साउंड ऑफ कर देता हूँ वीडियो शुरू होने के बाद ही। तब तक मैं दिखाता होता हूँ। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है 24 की ट्रांसफार्मर। इसके साथ 0 वाला की भी लूप आती है, क्योंकि फ़ैन की नीड होती है इस बोर्ड की। कि कितनी भी अच्छी क्वालिटी की बोर्ड हो क्यों ना हो, ज़्यादा देर चलाने के बाद वो हीट हो ही जाती है। यहाँ पे यूज़ किया हूँ मैंने 10 इंच की ऊपर, और इधर एक 8 इंच का है और नीचे और एक 8 इंच का है। तो अभी हमारी ऐड हट चुकी है। तो वीडियो गाना को करते प्ले। तो अभी हम इस सेटअप को करते हैं बंद। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।